अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त अल्लाह के करम और फजल से ठीक होंगे। आज आपको जो मैं रेमेडी बताने वाला हूँ, ये चेहरे की खूबसूरती के हवाले से है कि कुछ दोस्तों के मसाने और मैदे की गर्मी की वजह से जो है वो चेहरे पर जो है शाइयाँ वगैरह दाग धब्बे जो है वो बन जाते हैं। इनके लिए आज मैं एक रेमेडी लेकर आया हूँ, तो ये बहुत ही मुफीद है और ये मेरी आजमाया हुआ टोटका भी है और इससे जो है काफ़ी सारे लोगों को फ़ायदा हासिल हुआ है। तो रेमेडी बिल्कुल आसान सी है कि जिन दोस्तों के चेहरे पर पिंपल हो, शाइयाँ हो या दाग धब्बे हों, तो इनके लिए बहुत ही मुफीद है। और वो जो दोस्त अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं वो भी इसको ज़रूर इस्तेमाल करें कि ये आसान सी बिल्कुल रेमेडी है और बिल्कुल ही आसान सा ये नुस्खा है कि आप लोगों ने जो है सफ़ेद मूली लेनी है और सफ़ेद मूली को जो है आपने कद्दूकश करना है, ठीक है, और यानी कि इसके बारीक बारीक टुकड़े हो जाते हैं। और इसके बाद जो है आपने जो कद्दूकश की होगी मूली, इसका जो है आपने किसी कपड़े के ज़रिए जो है पानी निकाल लेना है, ठीक है। और इसके बाद आपने जो है एक लीमू इसमें इस्तेमाल करना है और इसके बाद आपने दही लेनी है, जितनी आपके पास जो है वो मूली का पानी है वो उसी हिसाब से जो है आप लोगों ने जो है वो दही लेनी है। इन तीन चीज़ों को आपने मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद अच्छी तरह हल करना है। तीनों चीज़ों को हल करने के बाद आप लोगों ने फिर इसको जो है 15 मिनट के लिए रख लेना है और जब 15 मिनट गुजर जाए तो उसके बाद आपने अपने फेस पर यानी अपने चेहरे पर जो है वो अप्लाई करना है। 10 से 15 मिनट अपने चेहरे पर लगा रहने दें, अपने हाथों पर लगाएँ, अपने पाँव पर, अगर पाँव को खूबसूरत बनाना चाहते हैं उन पर भी लगा सकते हैं। अगर आप अपने चेहरे पर अप्लाई इस तरह करते हैं तो इंशाल्लाह आपका चेहरा जो है वो खूबसूरत भी होगा, आप हसीनो जमीन नज़र आएंगे। और इसके अलावा ये बहुत ही आसान सी रेमेडी है, तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल किया करें। वो दोस्त जिनको जो है चेहरे पर पिंपलों का मसला हो या शाइयाँ दाग धब्बे हो, तो वो पानी का ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आप न्यू चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दें, अल्लाह निगहबान।